फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ तुलसी की चाय की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाने के लिए हम यहाँ पे 3 कप पानी लेंगे। इसे आप इम्यूनिटी बूस्टर भी कह सकते हैं। कोरोना के टाइम में ये चाय आप अपने घर पे ज़रूर बना करके पिएं। पानी हल्का सा गर्म हो गया है। हम इसमें हाफ कप तुलसी का पत्ता डालेंगे। तुलसी के पत्ते के साथ साथ हम यहाँ पे 3-4 लौंग भी डालेंगे। इस चाय को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ब्लैक तुलसी लिया है। आप चाहें तो ग्रीन तुलसी से भी इसे बना सकते हैं। अभी हम इसमें 1 पिंच नमक डालेंगे। इसमें हम हाफ इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके डालेंगे। आप चाहें तो इस चाय में काली मिर्च भी डाल सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे काली मिर्च को स्किप किया है। अदरक डालने के बाद हम चाय में अच्छी तरह से बॉयल आने देंगे। फिर इसमें चीनी हम स्वाद के अनुसार डालेंगे। अगर आपको सर्दी और जुकाम है देन इसे पीने से आपके स्वास्थ्य में भी काफ़ी फायदेमंद होगा। यहाँ पे हमें चाय को 1 मिनट के लिए और बॉईल कर लेना है। फिर उसके बाद हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप भी ये रेसिपी अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो देन प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। थैंक्स फॉर वॉचिंग।